So in the modern periodic table, there are the vertical columns, and these vertical columns are called as periods, and the horizontal rows are called groups. So generally there are total 8 groups in the modern periodic table. Well, if you talk about the periods, so there are total 7 periods in the modern periodic table, and these periods are classified on the basis of their number of shell in the structure of atom. So the first period is called the shortest period, which includes only the 2 elements, and these elements are hydrogen number 1 and number 2 is the helium atom. So if I ask you, okay, which elements are belong to the period number 1, so these elements are hydrogen and the helium. Same, the question may be asked you in a manner like that, okay, which period is called the shortest period in the modern periodic table? So in the modern periodic table, the total elements in the first period are 2, while in the second and the third period are called the short periods, and they include total 8 elements. Name what? Okay, total 8 elements are present in the period number 2, and same in the period number 3, there are total 8 elements. The elements which belongs to the second periods are lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, and neon. Same in the third period, the elements are sodium, magnesium, aluminium, silicon, phosphorus, sulfur, chlorine, and argon. So both of these periods are maybe categorized, maybe classified first on the basis of shell. So remember carefully, if we talk about the first period, it means each and every element which belong to the first period will be having a single shell in the structure of its atom. Is atom ke structure mein jo shell ki tadad hogi wo sirf ek hogi. Isi tarah se if the elements belongs to the second period, like the elements of the lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, and neon gas, all of these elements will be having only the 2 valence shell. The third period will be having the 3 valence shells. 3 shells will be present in the structure of the elements of the period number 3. The fourth period is the long period, which includes total 18 elements. And among these 18 elements, 8 are normal elements, while 10 are the transition elements. So what are the transition elements? Transition elements हम कैसे कहते हैं? वो elements जिनके पास magnetic properties होती हैं, catalytic properties होती हैं, इस तरह के elements को हम transition elements कहते हैं। जैसे आपको याद हो, हमने बात की थी group 1A, group 2A, group 3A, group 4, 5, 6, 7 और 8। ये तमाम elements जो हैं, ये normal elements कहलाते हैं, जो S और P block से तालुम हैं। लेकिन अगर मैं transition elements की बात कर रहा हूँ, तो it means I am talking about the elements of the D block। ये D block elements group number 1B, group 2B, group 3B, group 4B, 5, 6, 7 और 8B से belong करते हैं। और ये transition elements के नाम आप इस पर स्क्रीन पर देख रहे हैं: scandium, titanium, vanadium, chromium, manganese, ferric ion कहलाता है, cobalt, nickel, copper and zinc. So these are the elements which belongs to the period number 4. So again, if I am talking about the period number 4, so how many shells will be the atom have? So it will be having the 4 shells. Fifth period is the long period, which contains total 18 elements again, and it includes 8 normal elements, while 10 are the transition elements which belong to the period number 5. Sixth period is the longest period,
It is very much important point according to MCQ's point of view that 6 period is called the dash period. Option A, shortest period. Option B, long period. Option C, longest period. The option D, incomplete period. The 6th period is the longest period, which includes 32 elements, among which 8 are the normal, 10 are the transition, while the 14 are the inner transition elements. And the elements of this inner transition elements are usually called as the lanthanide or the rear elements. इनके नाम आप देख रहे हैं, but you are not instructed to memorize the name of each element. The thing which you have to memorize is that the 6th period is called the longest period, which includes 32 elements, among which 8 are normal, 10 are transition, and 14 are inner transition elements. Now the 7th period is called the incomplete period, which contains 2 normal elements, 14 transition elements, two normal elements, 14 inner transition elements, which are called actinide elements, and total 8 are present in the outer transition elements. The next question is write down a few lines about the lanthanide and the actinide series. Lanthanide or actinide series hai kya? To yaad rakhiye, lanthanide or actinide series aapke modern periodic table mein bottom line pe मौजूद है. And the lanthanide and actinide series form the inner transition elements. ये inner transition elements included होते हैं इसमें elements. याद रखिए कि transition elements are classified into two groups, outer transition elements and inner transition elements. ये थोड़ा सा confusing होगा. Outer transition elements periodic table के अंदर मौजूद हैं. D block के साथ ही ये elements D block में जो है ये elements मौजूद. जबकि इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स पूरे पीरियोडिक टेबल की बॉटम लाइन में मौजूद हैं, और ये जो है इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स कहलाते हैं, बिकॉज़ दे आर पर्टिकुलरली द टू सीरीज एंड ईच सीरीज हैज अ पर्टिकुलर नेम. द फर्स्ट सीरीज इज कॉल्ड लैंथनाइड सीरीज, व्हिच इंक्लूड एलिमेंट्स हैविंग एटॉमिक नंबर फ्रॉम 58 टू 71. यानी लैंथनाइड सीरीज वो है जिसमें वो तमाम एलिमेंट्स मौजूद हैं जिनके एटॉमिक नंबर 58, 59, 60, 61 till 71 है. And particularly the lanthanide series includes the elements which fill their 4F sublevel progressively. Actinide series ki jo elements hain, they have atomic number greater than 89 till 103 and they fill 5F sublevel progressively. So the elements of these series are not lanthanide and actinide both ki hum baat nahi kar rahe, we are talking about only the actinide series. The element of the actinide series are radioactive in nature and have some special characters with exception of the other groups. Dusre groups ke muqable mein inke paas kuch exceptional properties hai, like radioactive elements hai, inme se musalsal radiations nikalti hai in the form of alpha rays, in the form of beta rays, in the form of gamma rays. So they are this is the distinguishing characteristic feature of this particularly actinide series elements. Now write down a few lines about the metals. Metals क्या होते हैं? ये definition हम बार-बार इस chapter में पढ़े हैं. So those elements which have ability or tendency, वो element जिसके पास ये सलाहियत हो, ये ability हो कि which easily donate their valence electron, जो अपने valence shell में electron जो मौजूद है, उसे बाआसानी lose कर दें. They all elements are called as the metals. वो तमाम elements जो है वो metals कहलाते हैं. And particularly the elements of group number 1A, group number 2A and group 3A are mostly include the metals. इसमें ज़्यादातर metals मौजूद हैं. और क्यों? क्योंकि इनके आखिरी shell में अगर हम group 1 की बात करें तो it includes only a single electron, group 2 includes 2 electrons in the valence shell, while the group number 3 has 3 electrons in the valence shell. So it is more convenient for such elements to lose the 1, 2 or 3 electrons as they are as it is not feasible for such elements to get 5, 6 or 7 electrons.
What are their characteristics? These elements rather they lose their valence electrons. अपने आखिरी shell में मौजूद electron को आसानी lose कर देते हैं. They form basic oxides. ये basic oxides बनाते हैं. What is the basic oxides? The basic oxides ये कहते हैं कि जब कभी भी ये oxygen के साथ reaction करते हैं तो बनने वाला जो compound होता है वो basic होता है. They form. They are also called the reducing agents. They form cations. Cations की बात भी बार बार की जा रही है कि आपके जो ions हैं या एटम सबसे पहले समझते हैं एटम व्हिच इज हैविंग इक्वल नंबर ऑफ प्रोटॉन एंड इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन. एटम के पास प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की तादाद बराबर होती है. अगर किसी एटम के पास एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा है या एक इलेक्ट्रॉन कम है दैट इज कॉल्ड आयन. उसे हम आयन कहेंगे. अब इस आयन की दो क्लासिफिकेशन है. अगर एटम ने इलेक्ट्रॉन को लूज किया है तो वो आयन तो है. अब वो कौन सा आयन है? अगर इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो दैट इज द कैटायन. अब चूंकि मेटल्स इलेक्ट्रॉन लूज करते हैं, हमने पहला पॉइंट पढ़ा था कि रेडिली लूज द वैलेंस इलेक्ट्रॉन. ये अपने आखिरी शेल में मौजूद इलेक्ट्रॉन को लूज कर देते हैं तो दे आयन है. और आयन भी कौन सा है? कैटायन. इसी तरह से अगर कोई एलिमेंट इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तो वो नॉन मेटल्स कहलाता है एंड दे फॉर्म द एनायंस. वो एनायंस बनाते हैं. तो याद रखिए पॉजिटिव चार्ज आयंस को हम कहते हैं कैटायन और नेगेटिव साइन आयंस को कहते हैं कि वो एनायन है. They have shiny surface. Inki surface shiny hai. They are malleable and ductile, and they are electropositive elements. Electropositive means what? Ki agar koi element apna electron lose kar dega, so it will be having a positive charge. As the elements in the metals group particularly responsible to donate the electron, so that is why they have the positive charge. That is why they are known as the electropositive elements. Ab depend karta hai. कि अगर ये एलिमेंट एक इलेक्ट्रॉन लूज करे तो दे विल बी हैविंग अ सिंगल पॉजिटिव चार्ज. इफ द एटम डोनेट्स टू इलेक्ट्रॉन इट विल बी हैविंग टू पॉजिटिव चार्जेस एंड सो ऑन. व्हाट आर द नॉन मेटल्स? सो द एलिमेंट्स व्हिच हैव एबिलिटी और टेंडेंसी टू एक्सेप्ट द वैलेंस इलेक्ट्रॉन आर कॉल्ड एज द नॉन मेटल्स. वो एलिमेंट जो इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा वो नॉन मेटल्स कहलाते हैं. These elements do not lose their valence electron. ये अपने valence shell में मौजूद electrons को lose नहीं करते, बजाय इसके ये gain करते हैं. ये acidic oxides बनाते हैं. They form anions. Again, anions क्या हैं? क्योंकि ये electrons receive कर रहे हैं, so they are forming ion. And ion is particularly called as anion. They have high values of electronegativities. Electronegative energies बहुत ज़्यादा हैं. They are electronegative elements and they are brittle. What are metalloids? So those elements which have dual character with or both act as both metals and non-metals are called metalloids. Metal, non-metals, दोनों तरह से behave कर सकते हैं. So such elements are called as the metalloids. What are the characteristics? Metalloids have a solid state of matter. Particularly, ये solid state में exist करते हैं. In generally, metalloids have metallic luster. They have low elasticity. They are brittle and they are semiconductors. What is the atomic radius? Atomic radius can be easily defined as the half distance between two adjacent nuclei of two similar atoms. दो एक जैसे एटम के न्यूक्लियस से लेकर दूसरे एटम के न्यूक्लियस तक का फासला. एक एटम के न्यूक्लियस से लेकर दूसरे एटम के न्यूक्लियस तक का जो डिस्टेंस है उसको आप डिवाइड कर दें टू से, यानी कि हाफ कर लें. मिसाल के तौर पे एक एटम है सोडियम का और दूसरा एटम है सोडियम. इन दोनों सोडियम एटम को हम बराबर में एक साथ रखते हैं. साथ रखने के बाद एक के न्यूक्लियस से दूसरे न्यूक्लियस तक का फासला 1 meter है. इस 1 meter को डिवाइड करते हैं हम 2 से तो आंसर इज 0.5. दिस हाफ डिस्टेंस इज कॉल्ड एज द एटॉमिक रेडियस. इसे हम एटॉमिक रेडियस कहते हैं.
सो एटॉमिक रेडियस दो एटम और कंडीशन ये है कि वो दोनों एटम जो है वो सिमिलर होने चाहिए. इन दोनों सिमिलर एटम के न्यूक्लियस का फासला आधा फासला एटॉमिक रेडियस कहलाता है. यूनिट हम मेजरमेंट कैसे करेंगे, जैसे मैं कहता हूँ फॉर एग्जाम्पल कि एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक का जो डिस्टेंस है वो 1 feet है या 1 meter है, 1 kilometer है, तो हम इस डिस्टेंस को मेजर कैसे करेंगे. सो दिस डिस्टेंस इज मेजर्ड इन द एंगस्ट्रॉम, और एंगस्ट्रॉम का मतलब ये होता है कि 10^-10 meter, यानी कि एक एंगस्ट्रॉम 10^-10 meter के इक्विवेलेंट है. ग्रुप ट्रेंड किसे कहते हैं, ग्रुप ट्रेंड का मतलब यह है कि एटॉमिक रेडियस को अगर हम स्टडी करें तो एलिमेंट्स डाउन द ग्रुप और अलोंग द पीरियड क्या प्रॉपर्टीज रखते हैं. तो पहले समझते हैं ग्रुप ट्रेंड को. एटॉमिक रेडियस इंक्रीजेस डाउन द ग्रुप. डाउन द ग्रुप यानी कि नीचे की तरफ एलिमेंट्स को अगर हम स्टडी कर रहे हैं, जैसे मिसाल के तौर पर द फर्स्ट एलिमेंट इज लिथियम, उसके बाद सेकंड एलिमेंट है सोडियम, उसके नीचे पोटेशियम और फिर रुबिडियम, सीजियम और फ्रांसियम. कहा यह जा रहा है कि एटॉमिक रेडियस डाउन द ग्रुप बढ़ेगा, मतलब लिथियम का एटॉमिक रेडियस सोडियम से कम है, सोडियम का एटॉमिक रेडियस पोटेशियम से कम है, पोटेशियम का एटॉमिक रेडियस रुबिडियम से कम है, रुबिडियम का सीजियम से कम है और सीजियम का फ्रांसियम. इस तरह से मैं इन जनरली बात करूं तो लिथियम हैज अ वेरी मिनिमम अमाउंट ऑफ एटॉमिक रेडियस सोडियम का उससे ज्यादा, पोटेशियम का उससे ज्यादा, रुबिडियम का उससे ज्यादा, फ्रांसियम का उससे ज्यादा एटॉमिक रेडियस है. लेकिन अगर हम पीरियड की बात करें तो पीरियड में जाते हुए हमें ये नजर आता है कि एलिमेंट्स का एटॉमिक रेडियस जो है वो डिक्रीज हो रहा है. मतलब लिथियम का सबसे ज्यादा एटॉमिक रेडियस है एज कम्पेयर टू बेरिलियम, बेरिलियम का बोरॉन के मुकाबले में एटॉमिक रेडियस ज्यादा है, बेरिलियम के बाद बोरॉन है, बोरॉन के बाद कार्बन का एटॉमिक रेडियस नाइट्रोजन से ज्यादा है, नाइट्रोजन का ऑक्सीजन से, ऑक्सीजन का फ्लोरीन एटम्स और फ्लोरीन का नियॉन एटम से ज्यादा रेडियस है. अब अगर हम इसको एग्जाम्पल से कंसिडर करें तो देखो बेरिलियम का एटॉमिक रेडियस जो है वो है 1.12 एंगस्ट्रॉम, यानी कि बेरिलियम और फिर उसके बाद है मैग्नीशियम और फिर है कैल्शियम. तो आहिस्ता आहिस्ता बेरिलियम का 1.12 था, मैग्नीशियम के पास एटॉमिक रेडियस इससे ज्यादा हो गया 1.36 हो गया, कैल्शियम के पास इसका एटॉमिक रेडियस मजीद बढ़ गया. तो इसका मतलब डाउन द ग्रुप जाते हुए एटॉमिक रेडियस की वैल्यूज जो है वो बढ़ती है, और अलॉन्ग द पीरियड जाते हुए यानी वर्टिकल कॉलम्स को अगर हम स्टडी करें तो ये एटॉमिक रेडियस की वैल्यूज कम होती है. जैसे सोडियम का एटॉमिक नंबर एटॉमिक रेडियस सबसे ज्यादा है 1.51, इससे कम हुआ मैग्नीशियम 1.36, इसके बराबर में मौजूद है एल्युमिनियम जिसका एटॉमिक रेडियस है 1.25. तो बेसिकली हो क्या रहा है, एटॉमिक रेडियस डाउन द ग्रुप जाते हुए बढ़ता है और पीरियड्स में एटॉमिक रेडियस कम होता है. व्हाट इज इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, द अमाउंट ऑफ एनर्जी इज रिक्वायर्ड टू अटैक द शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. वो एनर्जी जो किसी एटम से इलेक्ट्रॉन को खींचने में लगाई जाए दैट एनर्जी इज कॉल्ड एज द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी. जैसे हमने कहा कि नॉन मेटल्स वो एलिमेंट्स हैं जो कि इलेक्ट्रॉन को रिसीव करेंगे. अब चूंकि ये एलिमेंट्स इलेक्ट्रॉन को रिसीव कर रहे होते हैं तो दे गेट द नेगेटिव चार्ज. अब इनके लिए इनके पास कोई ना कोई एनर्जी तो होनी चाहिए ना जिसके जरिए इलेक्ट्रॉन को खींचे. सो दैट पर्टिकुलर एनर्जी, वो एनर्जी जो एक एटम किसी दूसरे एटम से इलेक्ट्रॉन को छीनने के लिए इस्तेमाल करे, अट्रैक्ट करने के लिए इस्तेमाल करे, दैट एनर्जी इज कॉल्ड इलेक्ट्रोनेगेटिविटी. ग्रुप ट्रेंड कहता है कि इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यूज डिक्रीजेस डाउन द ग्रुप, यानी कि नीचे की तरफ जाते हुए हमें जो इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यूज मिलेंगी वो कम मिलेंगी, यानी कि डाउन द ग्रुप जाते हुए इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यूज जो है वो आहिस्ता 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 कम होती जाएंगी, बट अलोंग द पीरियड ये बढ़ती है. अब ग्रुप में ये कम हो रही है क्यों, बिकॉज द पावर ऑफ द न्यूक्लियस डिक्रीजेस, क्योंकि न्यूक्लियस की जो पावर है वो कम होती जा रही है. इसी तरह से समझे कि ग्रुप नंबर हम 7 की बात करते हैं, पहला एलिमेंट है फ्लोरीन, बिलोंग करता है पीरियड नंबर 2 से, क्लोरीन पीरियड नंबर 3 से है, ब्रोमीन जो है वो पीरियड नंबर 4 से है. लेकिन ये ग्रुप की अगर बात करें तो तमाम तीनों एलिमेंट्स ग्रुप 7 से बिलोंग करते हैं. अब ये तीनों तीन मुख्तलिफ पीरियड से ताल्लुक रखते हैं, 2, 3 और 4 पीरियड से इनका ताल्लुक है. तो देखो पीरियड नंबर 2 की बात करें यानी फ्लोरीन, तो इसके आखिरी शेल में इलेक्ट्रॉन की तादाद जो है वो 7 होनी चाहिए, लेकिन टोटल वैलेंस शेल इसके पास 2 है. इसी तरह से क्लोरीन के पास शेल की तादाद में इजाफा हो गया, शेल अब 3 हो गया, और ब्रोमीन के पास शेल की तादाद 4 हो गई. जैसे जैसे इलेक्ट्रॉन की तादाद में इजाफा होता है शेल बढ़ते हैं. अब चूंकि ब्रोमीन के पास टोटल शेल की तादाद है 4, तो इसके 4 चौथे शेल के इलेक्ट्रॉन और इसके न्यूक्लियस के दरमियान में एक फासला आ चुका है, एक गैप आ चुका है, जो हमने बात की एटॉमिक रेडियस कहलाता है. अब इसका ये जो डिस्टेंस है ये बढ़ गया. अब अगर ये डिस्टेंस बढ़ जाता है तो नेगेटिव और पॉजिटिव वैल्यूज में अट्रैक्शन, यानी कि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की अट्रैक्शन भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी.
सो दिस वॉज रिटन एज द पावर ऑफ द न्यूक्लियस डिक्रीजेस, क्योंकि पावर ऑफ न्यूक्लियस क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है. तो एग्जाम्पल भी हम देख रहे हैं, डाउन द ग्रुप जाते हैं, फ्लोरीन की जो वैल्यू है दैट इज 4.0, क्लोरीन 3.0, 2.8 ब्रोमीन की इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यूज. और पीरियड्स की बात करें तो बोरॉन इज 2.0, बढ़ रही है, कार्बन की 2.5 और नाइट्रोजन की 3.1, इलेक्ट्रोनेगेटिव वैल्यूज जो है वो ग्रेजुअली इंक्रीज. What is electron affinity? The energy accompanying the gain of electron by a neutral gaseous atom to form a negative ion. Ek energy hai electron negativity. That energy is can be defined as the amount of energy required to attract the shared pair of electrons. Kisi electron khinchne mein attract karne mein lagayi jaye. Lekin the energy accompanied the gain of electron. Ab electron aapke paas aa gaya hai. Ab aapne ye jo electron liya hai, ye kis atom se liya? By a neutral gaseous atom. एक ऐसे एटम से जो कि न्यूट्रल है और गैस है. अब ये इलेक्ट्रॉन आपके पास आएगा तो इससे लाने की जो एनर्जी है दैट इज इलेक्ट्रॉन एफिनिटी. इन द पीरियड द इलेक्ट्रॉन एफिनिटी डिक्रीजेस, ये डिक्रीज होती है ड्यू टू हायर एटॉमिक चार्जेस. और ऑन द अदर हैंड इट डिक्रीजेस डाउन द ग्रुप जो है ये ग्रेजुअली कम होती है. जैसे फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमीन की ही बात करें तो फ्लोरीन की -3, 3, 3 इसकी इलेक्ट्रॉन एफिनिटी है, क्लोरीन 3, 4, 8 और फिर ब्रोमीन 3, 2, 4. इसी तरह पीरियड की बात करें तो पीरियड में -58 लिथियम, बेरियम 0 और फिर बोरॉन -23. व्हाट इज आयनाइजेशन पोटेंशियल? सो आयनाइजेशन पोटेंशियल इज द एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव द इलेक्ट्रॉन फ्रॉम अ गैसियस एटम इन इट्स ग्राउंड स्टेट. अगर कोई एटम अपने ग्राउंड स्टेट में है, मतलब उसके पास वैलेंस शेल में इलेक्ट्रॉन्स पहले शेल में 2, दूसरे में 8 और तीसरे में 8, चौथे में 7, इस तरह से एक्सेंडिंग ऑर्डर में वैल्यूज जा रही हैं, ग्राउंड स्टेट में है, कोई इलेक्ट्रॉन जंप नहीं कर रहा है, तो इस एटम से एनर्जी रिक्वायर्ड, द एनर्जी रिक्वायर्ड टू रिमूव द इलेक्ट्रॉन, उस गैसियस एटम से एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए चाहिए, दैट इज कॉल्ड एज आयनाइजेशन पोटेंशियल. एंड डाउन द ग्रुप आयनाइजेशन पोटेंशियल डिक्रीजेस, व्हाइल अलोंग द पीरियड द आयनाइजेशन पोटेंशियल, द वैल्यूज ऑफ आयनाइजेशन पोटेंशियल इंक्रीजेस. एग्जांपल, बोरॉन 8.9, कार्बन 11.26, नाइट्रोजन 14.5. जबकि डाउन द ग्रुप हम बात करें तो बोरॉन 8.29, इसके बाद एल्युमिनियम 5.98 और गैलियम 6.0. सो विश यू ऑल द वेरी बेस्ट ऑफ लक. अगर कोई बात आपको समझ में नहीं आई है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं. माइक ऑन कर दिया आप लोगों के, कोई बात अगर आप पूछना चाहें तो वो पूछ सकते हैं.